हेलो दोस्तों, आज हम लोग बनाने जा रहे हैं पेपर बॉप। और वीडियो में आप लोग कोई व्यूज नहीं आया दोस्तों, खाली 2 ही सब्सक्राइबर से। प्लीज सब्सक्राइब करिए। तब तक आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए दोस्तों। चलिए अब हम लोग बनाते हैं अपना पेपर बॉप। चलिए सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए, सबसे पहले आपको है ना ये पेपर लेना चाहिए दोस्तों। पेपर को अच्छा ऐसा पकड़ना चाहिए। और पेपर कैसा है, पेपर के उतने लाइन पर ही ऐसा करना है आप लोग को। अभी बताता हूँ दोस्तों आप लोग को, मैं अभी बताता हूँ मैं। चलिए दोस्तों, आपको है ना बस ये एक चीज़ करना है, आपको ये बनाना है दोस्तों। आगे कर और क्या करना चाहिए, आगे करे तो बाद इसको ऐसा करते हैं दोस्तों। ऐसा करे बाद इसको निकालना है वापस बाहर निकालना है दोस्तों। बाहर निकालते ना दोस्तों हम लोग, तो इसको हम लोग ऐसा करते हैं दोस्तों। तो आपको ऐसा करना चाहिए, सेम ऐसा करना चाहिए दोस्तों। फिर ऐसा करना चाहिए, जैसा मैं आपको स्टेप्स बताता हूँ वैसा करते जाइए। आपका पेपर पॉप रेडी होगा। फिर बहुत ईजी आसान है दोस्तों बनाना है ये पेपर पॉप, बहुत आसान चीज़ है। इसको हम लोग बचपन में फोड़ कर पूरे लोग के कान दर्द कर देते हैं दोस्तों, फोड़ कर बचपन में। चलिए क्यों ना अब बनाते थे हम लोग। चलिए दोस्तों, मैंने बना लिया। मेरे गले में थोड़ा वो है कि बीमारी है दोस्तों मेरे को थोड़ा, इसलिए मेरा गला ऐसा हो रहा है दोस्तों। चलिए दोस्तों, अपन का रेडी हो गया दोस्तों। चलिए इसको ऐसा करो, अब निकालो इसको बाहर और वापस ऐसा कर दो इसको दोस्तों। ऐसा करते ना हम लोग। तो अब ये लास्ट स्टेप है दोस्तों। फर्स्ट स्टेप आपको बता दिया था, ऐसा आगे तक फोल्ड करना है। ये लास्ट स्टेप है, इसमें ध्यान से कर ही दिए दोस्तों, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। दोस्तों आपको क्या करना है बोलो। आपको है ना बस ऐसा करना है दोस्तों, दिखा रहा हूँ मैं। दोस्तों इसको बस ऐसा करना है, इसको ऐसा करना है बस। दिखाने वाला हूँ लेकिन ये स्टैंड पर चढ़ रहा ही नहीं दोस्तों। जल्दी से दिखाता हूँ मैं आपको लगाकर। मतलब बहुत टाइट से रख दिया आप दोस्तों, इसको निकालना थोड़ा मुश्किल होगा मोबाइल को। दोस्तों आपको ऐसा दिख रहा ना दोस्तों, इसको ऐसा करना चाहिए, फिर ऐसा करना चाहिए, फिर ऐसा करना चाहिए दोस्तों। देखिए हमारा रेडी हो गया पेपर पॉप दोस्तों। देखिए हमारा पेपर पॉप रेडी हो गया। चलिए इसको आप फोड़ते हैं जल्दी से दोस्तों। 1 मिनट, लेकिन 1 मिनट से दोस्तों। चलिए अब मैं लास्ट को पकड़ता हूँ दोस्तों। पूरा लास्ट पकड़ना है आपको, पूरे लास्ट तक यहाँ पर पूरे कॉर्नर यहाँ पर पकड़ना है। और ऐसा हवा थोड़ी करना है इसके अंदर। चलिए अब हमारा पेपर पॉप रेडी हो गया। चलिए इसको फोड़ने की बारी है। चलिए अब फोड़ता हूँ मैं। ये दोस्तों कितना बड़ा आवाज़ आया दोस्तों। अगर आपको भी ऐसा स्टेप सीखना है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए दोस्तों। अगर आपको अगर आपको
पेपर प्लेन बनाना नहीं आता तो हमको कमेंट डालिए, मैं एक वीडियो डाल सकता हूँ, आप कमेंट डाल दीजिए मेरे को, मैं आपको दिखा देता हूँ नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, अल्लाह हाफिज़। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब, अल्लाह हाफिज़।